अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर नसान साहब मेकनर साहब भाई को हमने हाजिर हमारा ताल्लुक है जुड़ रहे हैं। हम आपको इस बारे में सादा तजर्बात और सिलेक्ट मालूमात कहीं तो चाहते हैं। तो आज का मौजूद, आज का टॉपिक सर्दी की छींकें। सर्दी का मौसम में ये जो पोल्यूशन चल रही है, ये जो स्मोक चल रही है, हर बंदा गले को पकड़ के बैठा है, छींकों को फड़ के बैठा है। बहरहाल आज बात छींकों को करेंगे। सर्दी के मौसम से छींकें जो आती हैं, इसका ट्रीटमेंट, इसका इलाज, इसकी मेडिसिन। तो छींकों का ज़हन में आते ही हमारे ज़हन में सबा ढीला आती है, और सबा ढीला जो है वो डॉक्टर दड़ाले के साथ इस्तेमाल करते हैं, और इसके रिजल्ट भी हैं, इसमें कोई शक नहीं। सबा ढीला वैसे मैं तो 200 में इस्तेमाल करता हूँ और अच्छा रिजल्ट देती है। सबा ढीला जो है ये सर्दी के मौसम की वजह से जो छींकें आती है उसकी दवाई है, और ये सर्द हवा लगने से, सर्द हवा का झोंका लगने से जो छींकें आती है उसकी ये मेडिसिन है। इसके अलावा जो पेट में चमोले वगैरह आते हैं, कीड़े वगैरह आते हैं, अगर उनकी वजह से भी छींकें वगैरह आती है तो उसकी वजह से छींकें आती हैं, उसके लिए भी ये काम करती है। और ये ठंडे मिजाज की दवाई है। सर्दी के मौसम में जो छींकें आती है उसकी ये दवाई है। और भी बहुत सारी मेडिसिन है जो ठंडे मौसम में काम आती है। सर्दी की वजह से छींकें आती है, उसमें का मतलब सलेशिया भी ठंड की वजह से छींकें आती है, उसकी बड़ी मेडिसिन है। इसके अलावा नाइट्रोमेयर है। नाइट्रोमेयर असल में गर्म मिजाज का मरीज होता है, लेकिन उसकी जो छींकें होती है वो ठंडे हवा का झोंका लगने से उसकी छींकें ज़्यादा आती है। नाइट्रोमेयर सबा ढीला जो है ये काम करती है। अगर ये काम करना छोड़ दे तो इसकी जो क्रॉनिक मेडिसिन है फिर वो इस्तेमाल करे। असल उसने असर किया है, अपना रिजल्ट दिया है, लेकिन कुछ देर बाद वो रुक जाती है असर देना। तो जो उसकी क्रॉनिक है वो लेक्सिस है। लेक्सिस का मरीज हालांकि गर्म होता है, उसको उसकी जो सिम्टम होते हैं वो गर्मी से ज़्यादा होते हैं, गर्मी से एग्रीवेशन करते हैं। लेकिन ये सबा ढीला की मजमन है, यानी कि उसकी क्रॉनिक है। जहाँ पे असर को छोड़ देगी सबा ढीला, वहाँ पे जाके ये लेक्सिस असर करेगी। लेक्सिस फूलों की खुशबू से, फूलों के मौसम, बहार के मौसम में छींकों की बहुत बड़ी दवाई है। ये इसके अपनी प्रॉपर्टी है इसकी लेक्सिस की। वो छींकें जो बहार के मौसम में आए, फूल खिलने के मौसम में आए, उसकी दवाई लेक्सिस है। सबा ढीला भी है बहार के मौसम में फूल खिलने की दवाई, लेकिन ये उससे बड़ी दवाई है अगर ये सिम्टम देते हैं। पर इनकी मिलती जुलती मेडिसिन होती है, इनको जेल में रखें, इंशाल्लाह ताला आपको मेडिसिन याद रहेगी। सबा ढीला की क्रॉनिक लेक्सिस है। सबा ढीला का मरीज ठंडा होता है, लेक्सिस का मरीज गर्म होता है। अगर आप गर्म कमरे से ठंडे कमरे में चले जाए, गर्म कमरे से ठंडे कमरे में चले जाए और छींकें शुरू हो जाए, तो फिर दवाई परसा ढीला है। इस तरह मिलती जुलती दवाइयों को आप ध्यान में रखेंगे तो आप छींकों का सही ट्रीटमेंट कर सकेंगे। इसके अलावा एक दवाई है नफ्तालीन। नफ्तालीन भी है फीवर की दवाई है। ये भी छींकों पे बड़ा असर करती है। इसके भी रिजल्ट अच्छे, मैंने 30 में रिजल्ट लिए हैं इसके। तो अगर सबा ढीला आगे पीछे हो जाए, नहीं रिजल्ट दे रही, तो फिर ये नफ्तालीन भी अच्छा रिजल्ट देती है। ड्रग्ट भी दे रहे तो फिर भी अच्छा रिजल्ट देगी। ये आंखों के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसको मैं इंशाल्लाह डिटेल वीडियो बनाऊंगा। आंखों की बनाई वगैरह कम होती है, उसके लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन ये छींकों पे भी असर करती है। इसके अलावा एक दवाई है हिपरसल्फ। हिपरसल्फ भी मेडिसिन जो है, ये भी छींकों की दवाई है, बहुत बड़ी दवाई है। अगर आप बोरक आगे देखें तो बोरक ने लिखा हुआ है कि जब बंदा सोता है, जब बैठा है, उसके जिस्म के किसी हिस्से से कपड़ा उतर जाए, मसलन उसने
जिस्म के किसी हिस्से से कंबल उतर गया है और वो जिस्म का हिस्सा नंगा हो गया, पाँव या बाजू या फेस, तो वहाँ का झोंका लगने की वजह से उसको खांसी शुरू हो जाती है। और खांसी जो है वो कपड़ा उतारने से शुरू होती है, यानी कि वो अगर कंबल साइड पे करेगा, पाँव का से कंबल उतर जाएगा या बाजू से कंबल उतर जाएगा या चेहरे से कंबल उतरेगा तो उसको खांसी शुरू हो जाएगी। लेकिन यही चीज़ जो है वो छींकों पे लगती है हिपर सर्फ की। बोर्ड में ये नहीं लिखा हुआ कि छींकों के लिए काम करती है, लेकिन छींकें भी इसकी आएगी और ठंडी हवा का झोंका लगने से, कपड़ा पीछे हटाने से, जिसमें नंगा होने से अगर हवा का झोंका ने छींकें शुरू होती है, खांसी, उसकी दवाई हिपर सर्फ है। यह टॉप क्लास की दवाई है, बहुत अच्छा रिजल्ट देती है और इसका मरीज भी ठंडा होता है, ठंड से ज़्यादा एग्रीवेशन होती है। ये सबाडिला, लफ्तालीन और हिपर सर्फ, ये 3 मेडिसिन, ये मेन मेडिसिन है छींकों की। इनको ज़हन में रखें, इंशाल्लाह ताला आपकी छींकें कवर हो गई। इससे पहले आप मियाज़मेटिक दवाई भी लगा सकते हैं, ट्यूबर लगा सकते हैं, बेसिलिन में लगा सकते हैं, हिस्ट्री पीछे देख के सोराइना भी लगा सकते हैं। ये भी अच्छा काम करती है, मियाज़मेटिक जो मेडिसिन है ये हेल्पिंग के तौर पे काम करती है और जब फिर ये दवाइयाँ अच्छा रिजल्ट देती है। तो ये थी भाई आज का मौजूद, आज का टॉपिक। इंशाल्लाह उम्मीद है कि भाइयों को समझ आ गई होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, बटन दबा के सब काला कर दे और बेल आइकन पर बटन दबा दे ताकि आने वाली फॉर्मेटिव वीडियो भाई तक पहुंचती रहे। तैयबा जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।